अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक है गाइस, ये देखें, ये फिंचीस लेके आया हूँ और ये डव जिसे कहते हैं, चेक करें। उसके बाद मैं वैसे बाज़ार गया था, मुझे ये पसंद आए थे बटेर। ये वाला मेल है, ये फीमेल है। इनका पिंजरा न्यू लेके आऊँगा, जैसे ये लिए देखें।